अरे अरे बच्चों देखो, टुंग टुंग साहुर तो घोड़ा गाड़ी पर बैठे हुए हैं। पता नहीं घोड़ा गाड़ी को लेकर कहाँ जाने वाले हैं। अरे ये क्या, यहाँ कछुआ तो किसी गाड़ी के नीचे दब गया। देखो बेचारे कछुए की तो आंखें ही बाहर आने वाली है। चलो बच्चों हम इसकी मदद करते हैं और इस गाड़ी को यहाँ से उठा देते हैं। देखो देखो बच्चों, ये तो बड़ा सा होलैंड ट्रैक्टर है। देखो कितना प्यारा होलैंड ट्रैक्टर इस बेचारे कछुए के ऊपर गिर गया था। देखो बच्चों कितना ही क्यूट कछुआ है, कैसे कर रहा है। अरे ये क्या, यहाँ तो एक बैलगाड़ी टायर लेकर खड़ी हुई है। देखो देखो बच्चों, एक बड़ा टायर, दो छोटे टायर किसके हो सकते हैं। ये बैलगाड़ी किसके टायर लेकर आई है। अरे यहाँ क्या हो गया। देखो बच्चों, यहाँ पर तो दो ट्रैक्टर गाड़ियाँ मिट्टी में दबी हुई है। अरे बच्चों ये तो बहुत ही प्यारी गाड़ियाँ लग रही है। चलो चलो बच्चों जल्दी से इन गाड़ियों को मिट्टी से बाहर निकालते हैं। ओहो बच्चों, ये तो DI ट्रैक्टर है। अरे इसके आगे वाले टायर कहाँ चले गए। चलो बच्चों दूसरी गाड़ी को निकालते हैं। देखो देखो ये तो HMT ट्रैक्टर है। ओहो ये क्या, इसका एक टायर नहीं है। बच्चों इनके टायर कहाँ चले गए। इसके आगे वाले टायर गायब है और इसका पीछे वाला एक टायर गायब है। अरे कहीं बैलगाड़ी वाले टायर इन्हीं गाड़ियों के तो नहीं। चलो चलो बच्चों देखते हैं। ये सिल्वर कलर का टायर, देखो बच्चों ये टायर तो इसी गाड़ी का है। चलो चलो जल्दी से अटैच कर देते हैं और इसको सीधा करते हैं। देखो बच्चों ये गाड़ी बिल्कुल रेडी हो गई। अरे बच्चों देखो, यहाँ दो छोटे टायर और पड़े हुए हैं। लगता है ये छोटे छोटे टायर इसी DI ट्रैक्टर के हैं। चलो बच्चों जल्दी से इसको रेडी करके सीधा करते हैं। देखो देखो बच्चों ये ट्रैक्टर गाड़ी भी बिल्कुल रेडी हो गई। चलो बच्चों हमने बैलगाड़ी का काम आसान कर दिया। अरे ये क्या, हमारे मिनी ट्रैक्टर के ड्राइवर यहाँ उदास क्यों खड़े हुए हैं। ओहो देखो यहाँ तो ट्रॉलियाँ कंचों से भरी हुई है। अरे ट्रॉलियाँ तो यहाँ पर है लेकिन मिनी ट्रैक्टर नहीं दिखाई दे रहे। ड्राइवर भी यहाँ खड़े हुए हैं। अरे ड्राइवर क्या हुआ, तुम दोनों यहाँ उदास क्यों खड़े हुए हो, क्या बात हो गई। अरे भाई हमारे मिनी ट्रैक्टर को भूत उठा कर ले गया। हम तो कंचे लेकर घर ही जाने वाले थे। रास्ते में एक भूत आया और हमारे दोनों के मिनी ट्रैक्टर को उठा कर ले गया। अरे बच्चों देखो, हमारे मिनी ट्रैक्टर के ड्राइवर तो यहाँ कंचे लेकर यहाँ से जाने वाले थे लेकिन भूत इनके ट्रैक्टर गाड़ी को ले गया। अब क्या करें बच्चों, हमें तो इनकी हेल्प करनी चाहिए। चलो चलो बच्चों हम किससे मदद मांगे। देखो यहाँ टुंग टुंग साहुर तो अपनी घोड़ा गाड़ी पर बैठे हुए हैं। चलो बच्चों टुंग टुंग साहुर से मदद मांगते हैं। अरे भैया टुंग टुंग साहुर हमारी मदद करो, मिनी ट्रैक्टर को बहुत उठा कर ले गया। चलो आप हमारे साथ चलो, अपनी घोड़ा गाड़ी को लेकर मिनी ट्रैक्टर उस भूत से वापस लेकर आते हैं। चलो चलो। देखो बच्चों टुंग टुंग साहुर अपनी घोड़ा गाड़ी को लेकर मिनी ट्रैक्टर को ढूंढने जा रही हैं। चलो चलो। ड्राइवर तुम दोनों यहीं खड़े रहना, हम जल्दी वापस आएंगे। चलो बच्चों। अरे अरे रुको रुको टुंग टुंग साहुर, देखो यहाँ तो जोनी भाई जेसीबी लेकर आए हुए हैं। अरे ये क्या, इनकी जेसीबी तो टूटी हुई पड़ी है। देखो बच्चों जोनी भाई की जेसीबी को पता नहीं किसने तोड़ दिया। देखो ये खुदाई करने वाला पार्ट तो यहाँ टूटा हुआ है। अरे ये क्या, यहाँ तो एक शैतान आ रखा है। अरे इस शैतान ने तो लगता है बहुत सारी गाड़ियों को तोड़ दिया है। अरे ईंटों के नीचे भी कोई गाड़ी छुपा रखी है। देखो बच्चों ये तो बड़ा ही खतरनाक शैतान लग रहा है। चलो चलो टुंग टुंग साहुर तुम अपने डंडे से इस शैतान को यहीं ढेर कर दो। चलो चलो फिर हमें जोनी भाई की मदद करनी होगी। चलो टुंग टुंग साहुर। देखो बच्चों टुंग टुंग साहुर अपने डंडे से अब इस शैतान की खूब पिटाई करने वाले हैं। ये देखो बच्चों बड़ा ही शैतान है, ये बदमाश शैतान है ये। चलो चलो इसकी खूब पिटाई करते हैं। देखो बच्चों टुंग टुंग साहुर अब अपने डंडे से इसे दूर फेंक देंगे। चलो चलो बच्चों अब हमें इन सारी गाड़ियों को फिर से ठीक करना होगा। चलो चलो टुंग टुंग साहुर अब जल्दी आप अपनी घोड़ा गाड़ी पर बैठ जाओ।
चलो चलो बच्चों, सबसे पहले हम ही ईंटों के नीचे दबी हुई गाड़ी को बाहर निकालते हैं। उस शैतान ने पता नहीं कौन सी गाड़ी को यहाँ दबाया है। अरे अरे, ये तो HNT ट्रैक्टर है। देखो बच्चों, कितना प्यारा HNT ट्रैक्टर। अरे ये क्या, ये फार्म ट्रैक्टर यहाँ टूटा हुआ है। अरे इसका टायर कहाँ है? ये देखो बच्चों, इसका टायर ये रहा। चलो चलो जल्दी से इसको रेडी कर देते हैं। ये देखो बच्चों, ये फार्म ट्रैक्टर भी रेडी हो गया। चलो बच्चों, जोनी भाई की जेसीबी को भी रेडी करते हैं। देखो इसका पार्ट निकला हुआ है। चलो जल्दी से अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने जोनी भाई की जेसीबी को रेडी कर दिया। लेकिन बच्चों, ये क्या है? ये फैन किसके हो सकते हैं? देखो बच्चों, कितने बड़े बड़े फैन हैं। पता नहीं ये कौन सी गाड़ी के फैन हैं। अरे ये क्या, देखो बच्चों, यहाँ तो 2 हेलीकॉप्टर टूटे हुए पड़े हैं। चलो बच्चों, इनको जल्दी से सीधा करते हैं। अरे अरे, ये तो रेड कलर का हेलीकॉप्टर है। और ये देखो बच्चों, ये ब्लू कलर का हेलीकॉप्टर। बच्चों, ये उस बदमाश शैतान ने ही किया है। अरे हमें लगता है ये वाले फैन इन्हीं हेलीकॉप्टर्स के हैं। चलो बच्चों, जल्दी से इनमें अटैच करके इनको रेडी कर देते हैं। ये देखो बच्चों, रेड हेलीकॉप्टर को हमने रेडी कर दिया। अब कितना प्यारा लग रहा है हेलीकॉप्टर। देखो देखो बच्चों, कितना सुंदर इसका फैन घूम रहा है। चलो चलो बच्चों, फिर से चलाकर देखते हैं। ये देखो, चलो बच्चों, अब इस ब्लू हेलीकॉप्टर को भी हम जल्दी से रेडी कर देते हैं। ये देखो, ये वाला फैन इसी का है। चलो अब इसे चलाकर देखते हैं। देखो देखो बच्चों, कितना प्यारा लग रहा है ये ब्लू हेलीकॉप्टर भी। देखो बच्चों, हमने दोनों हेलीकॉप्टर और इन गाड़ियों को सबको रेडी कर दिया और इस बदमाश शैतान को यही ढेर कर दिया हमारे टुंग टुंग साहू ने। चलो चलो टुंग टुंग साहू, घोड़ा गाड़ी को लेकर अब जल्दी आगे चलो। हमें हमारे ड्राइवर्स के मिनी ट्रैक्टर को उस बोझ से वापस लेकर आना है। चलो चलो जल्दी। अरे बच्चों, टुंग टुंग साहू की घोड़ा गाड़ी तो पलट गई। चलो चलो इसे सीधा करते हैं। अरे टुंग टुंग साहू, जल्दी खड़ा हो जाइए। चलो चलो, फिर से घोड़ा गाड़ी पर बैठ जाओ। देखो बच्चों, टुंग टुंग साहू घोड़ा गाड़ी पर फिर से बैठ गए हैं और अब हम आगे जा रहे हैं। चलो चलो। अरे अरे, रुको रुको टुंग टुंग साहू, देखो यहाँ पर तो हाथी राजा बाइक लेकर आए हुए हैं। अरे बच्चों, इस हाथी राजा की बाइक तो बहुत ही प्यारी है। देखो, रेड और येलो कलर की बाइक बहुत सुंदर है। अरे यहाँ ये कौन सी गाड़ियाँ आ रखी है? ओहो बच्चों, ये तो मिलिट्री टैंक है। अरे ये क्या बच्चों, इनके कंटेनर में क्या हो सकता है? लगता है कुछ छिपा हुआ है। क्या है बच्चों? चलो चलो इनके कंटेनर को खोल कर देखते हैं। ओहो, इसमें तो ग्रीन और पर्पल कलर के टायर पड़े हुए हैं। पता नहीं बच्चों किसके हैं। चलो बच्चों, इसके कंटेनर को खोल कर देखते हैं। अरे ये क्या, यहाँ भी पर्पल और ग्रीन टायर है। बच्चों, इनकी गाड़ियाँ कहाँ हैं? अरे देखो, यहाँ कुछ गाड़ियाँ मिट्टी में दबी है। देखो, इनका कलर भी पर्पल और ग्रीन है। लगता है इन गाड़ियों के टायर यहाँ कंटेनर गाड़ियों में है। चलो बच्चों, मिट्टी को साइड करके इनको बाहर निकालते हैं। देखो बच्चों, इनके सिर्फ 2 ही टायर हैं और 2 टायर निकले हुए हैं। चलो बच्चों, इस गाड़ी को देखते हैं। ये देखो बच्चों, इसके भी 2 टायर हैं और 2 टायर निकले हुए हैं। देखो, पर्पल टायर ये रहा और दूसरा टायर ये रहा। चलो बच्चों, जल्दी से हम इनमें टायर की फिटिंग कर देंगे। ग्रीन टायर ये रहा, दूसरा टायर ये रहा बच्चों। चलो इनको जल्दी से रेडी करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने इन दोनों गाड़ियों को बिल्कुल रेडी कर दिया। इनके टायर की फिटिंग कर दी बच्चों। अब ये बिल्कुल ठीक है। अरे यहाँ क्या है? देखो बच्चों, यहाँ तो एक प्यारे से गधे पर एक मुर्गी और भेड़ बैठी हुई है। देखो देखो बच्चों, ये कितना मासूम सा गधा है। चलो बच्चों, इस मुर्गी को हम नीचे खड़ा कर देते हैं और इस भेड़ को भी यहाँ पर नीचे खड़ा करते हैं। देखो, ये गधा तो बहुत ही प्यारा है। देखो बच्चों, कितना सुंदर लग रहा है। अरे ये क्या, यहाँ तो एक ट्रैक्टर गाड़ी टूटी हुई है।
देखो बच्चों, ये तो एंटी लिफ्ट ट्रैक्टर है। इसका आगे का पार्ट निकला हुआ है। लगता है बच्चों ये वाला पार्ट इसी गाड़ी का है। चलो बच्चों, इसमें अटैच कर देते हैं। देखो ये गाड़ी बिल्कुल रेडी हो गई। चलो चलो इसे यहाँ इन गाड़ियों के पास खड़ा कर देते हैं। देखो बच्चों, कितना प्यारा ट्रैक्टर है। अरे अरे टुंगटुंग साहुर, जल्दी चलो। हमारे ड्राइवर के मिनी ट्रैक्टर को वो भूत पता नहीं कहाँ ले गया होगा। हमें मिल क्यों नहीं रहा है। चलो जल्दी चलो, आगे चलकर जल्दी उसको ढूंढते हैं। चलो चलो। अरे अरे टुंगटुंग साहुर, रुको रुको, देखो यहाँ तो टायर पड़े हुए हैं। ये किसके टायर है? अरे बच्चों, ये तो ड्राइवर्स के मिनी ट्रैक्टर के टायर हैं। बच्चों, मिनी ट्रैक्टर कहाँ चली गई? अरे बच्चों, उस भूत ने तो मिनी ट्रैक्टर के टायर ही निकाल दिए। अरे अरे ये क्या? देखो बच्चों, मिनी ट्रैक्टर तो यहाँ उल्टे जमीन में गड़े हुए हैं। देखो बच्चों, वो भूत तो बड़ा ही बदमाश निकला। मिनी ट्रैक्टर को यहाँ जमीन में गाड़ दिया और इनके टायर भी निकाल दिए और खुद पता नहीं कहाँ चला गया। चलो बच्चों, जल्दी से इनको मिट्टी से बाहर निकालते हैं। चलो चलो। देखो बच्चों, ये तो जॉन डियर ट्रैक्टर है। चलो चलो जल्दी बाहर आ जाओ। ये देखो बच्चों, जॉन डियर ट्रैक्टर को हमने मिट्टी से बाहर निकाल लिया। चलो बच्चों, अब फोर्ड ट्रैक्टर को बाहर निकालते हैं। देखो देखो बच्चों, कितनी सारी मिट्टी है यहाँ पर। चलो जल्दी बाहर आ जाओ। बच्चों, हमने दोनों मिनी ट्रैक्टर को बाहर निकाल लिया। चलो चलो, अब जल्दी से इनके टायर अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, जल्दी से इनको रेडी करते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने दोनों ट्रैक्टर गाड़ियों को रेडी कर लिया है। इनके टायर की फिटिंग कर दी है। चलो चलो टुंगटुंग साहुर, अब जल्दी से दोनों ट्रैक्टर गाड़ियों को उनकी कंचों से भरी हुई ट्रॉली के पास भेज देते हैं। चलो चलो बच्चों, जल्दी से इनको भेज देते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, टुंगटुंग साहुर अपनी घोड़ा गाड़ी को लेकर गए और ड्राइवर के दोनों मिनी ट्रैक्टर को ढूंढ निकाल कर लेकर आए और ड्राइवर के दोनों मिनी ट्रैक्टर को वापस इनकी ट्रॉलियों के पास ले आए हैं। देखो, कंचों से भरी हुई ट्रॉलियां तो यही थी, लेकिन ड्राइवर के मिनी ट्रैक्टर को भूत उठा कर ले गया था। देखो बच्चों, अब हम इनको वापस ले आए हैं। चलो चलो बच्चों, जल्दी से इनकी ट्रॉलियों को अटैच कर देते हैं। चलो चलो ड्राइवर्स, अब अपनी अपनी ट्रैक्टर गाड़ी को संभालो। चलो, दोनों अपनी ट्रैक्टर गाड़ियों पर बैठ जाओ। चलो बच्चों, जल्दी से कंचों से भरी हुई ट्रॉली को अटैच कर देते हैं। देखो बच्चों, दोनों ट्रॉलियां बिल्कुल अटैच हो गई है मिनी ट्रैक्टर्स में। ड्राइवर भी बहुत खुश नजर आ रही हैं। देखो बच्चों, उस भूत ने तो इनको मिट्टी में गाड़ दिया था। हमने इसको बाहर निकाला और यहाँ ट्रॉलियों के पास ले आए हैं। चलो बच्चों, अब टुंगटुंग साहुर अपनी घोड़ा गाड़ी को लेकर आगे जाने वाले हैं और हम भी चलते हैं। चलो चलो बच्चों, बाय, राधे राधे।